नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों चलिए आज हम सीखने वाले हैं कि आपके जाने अनजाने में कोई सेटिंग जो है चालू हो गई है, जो किसी भी एप्लीकेशन पे आप टैप कर रहे हैं तो आवाज़ कर रहा है, आप किसी भी एप्लीकेशन को प्रॉपर तरीके से खोल नहीं पा रहे हैं। इसमें बहुत समस्या हो रही है फ्रेंड्स, तो इसको बिल्कुल आसान तरीके से हम सही करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो में आप नए हैं, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड चलिए मैं इस सेटिंग को ओपन कर लेता हूं। तो सबसे पहले मैं सेटिंग को ओपन कर ले रहा हूं। यहाँ पर फ्रेंड मैं एक बात बता दूं कि ये एक बार टाइप करने से ये नहीं खुलने वाला है। यहाँ पर डबल बार टाइप करना पड़ेगा। डबल बार टाइप करेंगे तो ये आगे प्रोसेस होगा। अब देखिए इसको मैं ऊपर स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ तो ये नहीं जा रहा है। यहाँ पर 2 उंगलियों का सहारा लेना पड़ेगा, इन 2 उंगलियों को सहारा लेना पड़ेगा। तो मैं इन्हीं 2 उंगलियों की मदद से इसको मैं चला रहा हूँ। देखिए ये एक उंगली रखेंगे, उसके बाद ऊपर स्क्रॉल डाउन करेंगे तभी ये बढ़ने वाला है। यहाँ पर देखिए अभी ये बैक नहीं हो रहा है। यहाँ पर एक उंगली यहाँ पर उंगली रखे रहेंगे और उसके बाद इसके वर्क करेंगे। तो चलिए मैं इसको सही करके दिखा देता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन पे आ गया हूँ फ्रेंड्स। अब हमें यहाँ पर ऊपर स्क्रॉल डाउन करना है, ऊपर स्क्रॉल डाउन करते रहना है। यहाँ पर फ्रेंड्स एक ऑप्शन है एसेबिलिटी, यहाँ पर एसेबिलिटी वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है, डबल बार टैप कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर डबल बार टैप कर दिया हूँ। अब यहाँ पर फ्रेंड्स एक ऑप्शन है यहाँ पर टॉक बैक, इस वाले ऑप्शन पे आना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर डबल बार क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर यूज टॉक बैक वाला ऑप्शन ऑन है, इसको ऑफ कर देना है सिंपल। चलिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। यहाँ पर डबल बार क्लिक करेंगे, इसको स्टॉप कर देंगे। यहाँ पर मैं डबल बार क्लिक कर दूंगा, इसके बाद ये स्टॉप हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये स्टॉप हो गया है। तो बिल्कुल आसान तरीके से आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं इसको बंद कर चुका हूँ। आप देखिए आप कहीं भी जाएंगे, किसी भी ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो प्रॉपर तरीके से आपका जो ये काम करने वाला है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन को आप खोल सकते हैं, यहाँ पर किसी प्रकार का साउंड नहीं आएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर जानकारी अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर देना एंड लाइक कर देना। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।